Hello guys and welcome to Manuver Education. So this video is very important for all the MCA CET aspirants जो कि 2024 में अपना एग्ज़ाम्स लिखने वाले हैं. गाइज आपको ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि MCA CET के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा. बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट होता है या फिर वो ये दिलेमा में रहते हैं कि सिर्फ CET का एग्ज़ाम लिखने के बाद ही उनको डायरेक्ट कॉलेजेस में एडमिशन मिल जाते हैं, बट दैट इज़ नॉट द केस. आपको ये समझना होगा कि सिलेक्शन प्रोसेस टेक्स टाइम, उसके कुछ फैक्टर्स होते हैं, कुछ स्टेप्स होते हैं विच यू हैव टू फॉलो, विच इज़ मैंडेटरी. अदर देन दैट यू विल नॉट गेट द एडमिशन इन योर डिजायर्ड MCA कॉलेजेस. सो क्या इसकी सिलेक्शन प्रोसेस होती है? अगर आप 2024 में एग्जाम देना चाहते हो MCA CET का, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है. सो स्टे ट्यून्ड इन दिस वीडियो टिल द एंड विद मी एंड शेयर कर दो ये वीडियो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ जो कि 2024 में एग्जाम लिखने वाले हैं, सो दैट दे कैन बी अवेयर ऑफ द सिलेक्शन प्रोसेस. But before we move on, we have an important announcement to put forward that all the specific videos related to MCA, be it latest notifications, updates, live paper analysis and workshops will be firstly available on Maneuver MCA entrance channel. And to all the aspirants jinhone 2023 mein exam likha hai, all the cap round related videos will be available only on Maneuver MCA entrance. So guys, agar aap ye video Maneuver MCA entrance par dekh rahe ho to fatafat se isko subscribe kar lo. If you're watching this video on Maneuver education, then the link for Maneuver MCA entrance is in the description. Kindly check the description. You can also follow us on social media such as Telegram, Instagram and Facebook. And if you want to start your preparations for the next year or the subsequent years, we have launched the batches for the same. For the live class and online session, you can contact our number 8828581455. For the classroom coaching, you can visit our centers Vasai, Dadar, Borivali and Thane. We are soon coming up with a new center in Pune as well. Regardless of the batches you have joined, you will be provided with the video lectures, full-length and sectional mock tests, books and e-books, mentorship strategies and a lot more things. So what are you all waiting for? Just head to our numbers and book your seats right away. Now, before diving in with the selection process, let's have an overview about the MCA CET. MCA CET kya hota hai? Ye aapko sabse pehle janna chahiye, selection process janne se pehle. So Maharashtra MCA CET, also known as Common Entrance Test, is a state level entrance exam conducted by State Common Entrance Test Cell, जिसको CET cell भी बोला जाता है. काफ़ी famous cell है जो कि महाराष्ट्र में exams conduct करवाती हैं. For admission to Masters of Computer Application, course is offered by various colleges in Maharashtra. तो CET cell जो आपका conduct करवाएगी paper, वो है CET, Common Entrance Test. इसके through ही आप in and around Maharashtra कोई भी MCA colleges target कर सकते हो. अब क्राइटेरिया ये होता है कि आपको CET लिखना है, विच इज़ अ कंपलसरी टेस्ट. इसके बिना आप इन एंड अराउंड महाराष्ट्र कोई भी कॉलेज टारगेट नहीं कर सकते, बिकॉज महाराष्ट्र के जितने भी कॉलेजेस हैं वो सारे CET का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं. तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि CET इज़ अ कंपलसरी एग्जाम विच यू हैव टू गिव और एल्स यू वोंट बी गेटिंग एनी एडमिशन. द एग्जाम इज़ यूजुअली हेल्ड इन द मंथ ऑफ मार्च और अप्रैल एंड इज़ कंडक्टेड इन एन ऑनलाइन मोड. द ड्यूरेशन ऑफ द एग्जाम इज़ 90 मिनट्स and it consists of multiple choice questions, MCQs, covering various topics such as mathematics, logical or abstract reasoning and computer concept. तो यहाँ पर आपके ये जो sections हैं mathematics, logical or abstract reasoning and computer concepts, तो ये सारे आपके 200 marks के paper होने वाले हैं for 90 minutes. तो आपको 90 minutes में ये 200 जो marks का paper है वो complete करना है. You have to get the suitable cut-off for the respective college and then you are good to go in your desired college. If you move ahead, let's look at the selection process. The important step is centralized admission process, or also known as the cap round. ये काफ़ी important process है guys. इसके बिना आपका admission नहीं हो सकता. तो ये बात आपको समझनी होगी कि इसके बिना आपका admission नहीं हो सकता, और इसमें कुछ steps भी आपको follow करने हैं. जैसे कि आपको सबसे पहले तो CET का exam लिखना है. अगर आप CET का एग्ज़ाम ही नहीं लिखोगे तो आप ये सारे स्टेज तक पहुंच ही नहीं पाओगे. तो सबसे पहले आपको CET का एग्ज़ाम लिखना है, उसके अंदर आपको एक सूटेबल कट ऑफ या फिर सूटेबल परसेंटाइल लेके आना है. अब आपने CET का एग्ज़ाम भी लिख लिया, आप एक सूटेबल परसेंटाइल भी लिया है, फिर चालू होगा आपका सेंट्रलाइज एडमिशन प्रोसेस, ऑल्सो नोन एज कैप राउंड. इसमें सबसे पहली बात, आपको अपने आप को रजिस्टर करना है ऑनलाइन, विच इज़ डन थ्रू द CET पोर्टल. आपको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपने आप को रजिस्टर करना है. अगर आपको रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस नहीं पता, वी हैव मेड द वीडियो फॉर इट, आप वो जाकर देख सकते हो, विच इज़ अवेलेबल ऑन Maneuver MCA एंट्रेंस चैनल. तो आप वो वीडियो जाकर देख सकते हो, आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में सारी इन डिटेल्स इंफॉर्मेशन मिल जाएगी.
देन यू हैव टू क्रिएट योर प्रोफाइल एंड अपलोड योर नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स। आपने अपने आप को रजिस्टर कर लिया ऑनलाइन, आपने अपने नाम की एक प्रोफाइल क्रिएट कर ली एंड देन उसके अंदर आपकी नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करोगे सच एज योर मार्कशीट्स, योर CET एप्लीकेशन एंड योर CET स्कोर कार्ड। ये आपकी एकेडमिक मार्कशीट हो गई, आपका CET का एप्लीकेशन हो गया एंड CET स्कोर कार्ड, ये आपके नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स होंगे। देन आपको प्रेफरेंस चूज़ करनी होगी विच इज़ रिस्पेक्ट टू दी कॉलेजेस। आप जो कॉलेजेस में जाना चाहते हो, जो सिटीज़ में आप एडमिशन लेना चाहते हो, फॉर एग्जांपल पुणे, मुंबई, जलगांव या फिर औरंगाबाद, तो आपको ये सारी सिटीज़ में अपने कॉलेजेस की प्रेफरेंस देनी होगी। देन यू हैव द फ्रीज और फ्लोट, जिसको एक्सेप्ट और रिफ्यूज़ भी कहा जाता है। अब फ्रीज एंड फ्लोट क्या होता है? फ्रीज मीन्स फॉर एग्जांपल अगर आपको VJTI में एडमिशन मिल गया है एंड यू आर हैप्पी विद इट, कि आपको VJTI में ही जाना था एंड VJTI में आपको सीट मिल रही है, यू सिंपली हैव टू फ्रीज दैट सीट और यू हैव टू एक्सेप्ट दैट सीट। बट अगर आपको VJTI में एडमिशन मिल रहा है बट यू डोंट वॉन्ट टू गो टू दी VJTI, इंस्टेड यू वॉन्ट टू गो फॉर दी SPIT कॉलेज, ठीक है, देन यू हैव टू फ्लोट फॉर इट, या फिर आप रिफ्यूज़ कर सकते हो उस सीट को जो आपको VJTI में मिली है, ठीक है। तो ये होता है फ्रीज एंड फ्लोट का ऑप्शन। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इसमें कन्फ्यूज हो जाते हैं कि उनको फ्रीज़ करना चाहिए या फ्लोट करना चाहिए। गाइज, ये आप अपने प्रेफरेंस के हिसाब से फ्रीज़ या फ्लोट कर सकते हो। इफ़ यू थिंक जो कॉलेज आपको मिल रहा है वो आपके फ्यूचर के लिए बेटर है, उसका करिकुलम ज़्यादा अच्छा है या उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छी है, देन यू कैन ऑलवेज गो फॉर दी फ्रीज ऑप्शन, और एल्स आपके पास हमेशा एक फ्लोट या फिर रेफ्यूज़ का ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आपने यहाँ पर अपनी सीट एक्सेप्ट कर ली, देन यू हैव टू पे योर सीट एक्सेप्टेंस फीस एंड देन यू हैव टू रिपोर्ट टू द एडमिशन रिपोर्टिंग सेंटर, ऑल्सो नोन एज द फैसिलिटेशन सेंटर और FC। तो यहाँ पर जाकर आपको जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनको वेरीफाई करवाना है एंड कॉलेजेस विजिट करके आपके डॉक्यूमेंट सबमिट करके एडमिशन लेना है। सो गाइज, ये एक अच्छा खासा लंबा प्रोसेस है। ये दिलेमा में मत रहना कि CET आपने दे दी और उसके बाद तुरंत आपको एडमिशन मिल गया। अगर आप सेंट्रलाइज्ड एडमिशन प्रोसेस या फिर कैप राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करते, चांसेस ये है कि भले आपने 99% भी स्कोर कर लिया तो भी आपको एडमिशन नहीं मिलेगा अगर आपने सेंट्रलाइज एडमिशन प्रोसेस या फिर कैप राउंड में पार्ट नहीं लिया तो। सो इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट पार्ट एंड पार्सल ऑफ योर एडमिशन प्रोसेस, जिसको जितनी जल्दी आप समझ लो उतना आपके लिए अच्छा होगा और आपका जो एडमिशन प्रोसेस है वो हैसल फ्री होगा। सो दैट्स प्रीटी मच इट फॉर द वीडियो गाइस। आई होप आपके जो भी डाउट थे सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर वो सारे क्लियर हो गए होंगे। वंस अगेन, इफ यू वॉचिंग दिस वीडियो ऑन मैन्यूअर MCA एंट्रेंस, काइंडली कंसिडर सब्सक्राइबिंग दिस चैनल एंड इफ यू वॉचिंग दिस वीडियो ऑन मैन्यूअर एजुकेशन, तो लिंक फॉर मैन्यूअर MCA एंट्रेंस इज इन द डिस्क्रिप्शन, काइंडली चेक द डिस्क्रिप्शन। एंड इफ यू वॉन्ट टू स्टार्ट योर प्रिपेरेशन्स, यू कैन सिंपली कॉल अ नंबर 8285814455 फॉर लाइव क्लास एंड ऑनलाइन सेशन। फॉर द क्लासरूम कोचिंग यू कैन विजिट अस सेंटर्स दादर, बोरिवली, वसई एंड थाने। सो दैट्स प्रीटी मच इट फॉर द वीडियो गाइज। अंटिल देन, सी यू इन द नेक्स्ट वन।